Hello, dear students. Today we are going to cover the next topic of module 3, which is measurement of surface and interfacial tension. We have different methods which can be used to measure surface and interfacial tension. If we list these methods, these are capillary rise method, Dunois ring method, drop weight method, or drop count method, which we have used in our practical. Bubble pressure method, sessile drop method, Wimlet plate method. Out of these listed methods, today we will be covering these two methods in our lecture. Next is, what are the factors which basically help us to decide that out of all those methods, which method is suitable for us? So the factors which basically help us are whether the surface tension or interfacial tension is to be determined. हमने surface tension determine करनी है कि interfacial tension determine करनी है, वो help करेगा हमें decide करने में कि हमने कौन सा method use करना है. कितनी accuracy चाहिए हमें हमारे methods हमारे results में. क्या available size है हमारे पास हमारे sample का. Whether we want to study the effect of time on the surface tension or not. All these four factors basically help us to decide that out of the listed factors, which method is the best suitable one. Before we study the two selected methods, I just want to brief you about the effect of temperature on surface tension. Temperature surface tension पे कैसे effect करता है. Surface tension of most liquid decreases linearly with an increase in temperature. जैसे ही हम temperature को increase करते हैं, surface tension liquids की reduce हो जाती है. This is because due to increase in temperature, the kinetic energy of the molecule basically increases. जैसे ही काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी, हमारे लिक्विड की सरफेस टेंशन और इंटरफेशियल टेंशन विल रिड्यूस. एट क्रिटिकल टेम्परेचर, इफ यू रिमेम्बर, क्रिटिकल टेम्परेचर वो टेम्परेचर था जिसके ऊपर लिक्विड फेज एग्जिस्ट करना बंद कर देती है ना. एट क्रिटिकल टेम्परेचर सरफेस टेंशन बिकम्स जीरो. सर्फेस टेंशन, क्योंकि हमारा सारे के सारे लिक्विड मॉलिक्यूल्स हैव अटेन्ड सफिशिएंट काइनेटिक एनर्जी एंड गेट कन्वर्टेड इनटू द गैशियस मॉलिक्यूल, सो सर्फेस टेंशन वहाँ पे हमारी जीरो हो जाएगी. सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू कंट्रोल द टेम्परेचर वेन एवर यू कंप्यूट योर सर्फेस टेंशन. जिस दिन आप अपनी सर्फेस टेंशन नोट डाउन कर रहे हो, इट इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट टू नोट द लैब टेम्परेचर ऑन दैट डे. Because temperature has a direct influence on our surface tension. So the first method which we will be covering today is the capillary rise method. Agar iske principle ki baat karu, it works on the principle of capillary rise. If I place a capillary with a radius R, this is my capillary, and I place this capillary in a beaker containing liquid. So what will happen? The liquid will rise in this capillary. ये rise क्यों होता है? This is because जो adhesive forces होते हैं between the liquid molecules and the capillary wall, ये liquid molecules and the capillary wall के बीच में जो adhesive forces हैं, they are greater than the cohesive forces between the liquid molecules. लिक्विड मॉलिक्यूल्स में जो कोहेसिव फोर्सेस होते हैं, लाइक मॉलिक्यूल्स के कोहेसिव फोर्सेस फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन से ज़्यादा होते हैं अधेसिव फोर्सेस, फोर्सेस बिटवीन अनलाइक मॉलिक्यूल्स. कौन कौन से? लिक्विड एंड द कैपिलरी वॉल. सो दिस राइज विल हैपन टू सर्टेन एक्सटेंट. कहाँ तक ये राइज होगा कैपिलरी में? टिल द लिक्विड, it will rise to the point where the upward movement of the liquid, जहाँ तक ये upward movement liquid की, is just balanced by the downward force of gravity.
कहाँ तक हमारी कैपिलरी में लिक्विड राइज होगा, जब तक ये अपवर्ड मूवमेंट जो हमारी बिकॉज ऑफ द ग्रेटर एडहेसिव फोर्सेस देन द कोहेसिव फोर्सेस हो रही है, वो बैलेंस कर देगी डाउनवर्ड फोर्स ऑफ ग्रेविटी को. अनटिल दैट लेवल योर वाटर योर लिक्विड विल राइज इन दिस कैपिलरी. सो इन दिस केस अज्यूम दैट एच इज द हाइट वेयर दिस बैलेंस एग्जिस्ट, जहाँ पे ये अपवर्ड फोर्स बिकम्स इक्वल टू द डाउनवर्ड फोर्स. तो मैक्सिमम हाइट जो उसने अटेन की दैट वॉज एच. सो इफ वी कैलकुलेट द अपवर्ड वर्टिकल कंपोनेंट दैट विल बी इक्वल टू सरफेस टेंशन मल्टीप्लाइड बाय कॉस थीटा. थीटा इज द एंगल विच द मेनिस्कस फॉर्म्स विद द कैपिलरी वॉल. हियर दिस इज योर थीटा. एज दिस अपवर्ड वर्टिकल कंपोनेंट जो हमने लिखा है दैट इज फॉर अ पर्टिकुलर पॉइंट, फॉर एग्जाम्पल दिस पॉइंट ए. सो थ्रू आउट योर कैपिलरी वॉल्स एज द सर्कमफ्रेंस ऑफ कैपिलरी वॉल इज 2 पाई आर. सो माई अपवर्ड कॉम्पोनेंट, टोटल अपवर्ड कॉम्पोनेंट विल बिकम 2 पाई आर. आई विल राइट आर इन दिस वे. सर्फेस टेंशन मल्टीप्लाइड बाय कॉस थीटा, वेयर 2 पाई आर इज द सर्कमफ्रेंस ऑफ योर कैपिलरी ट्यूब. थीटा जर्नली इज कंसिडर्ड इनसिग्निफिकेंट फॉर वाटर एंड अदर लिक्विड्स. तो हमारा ये फैक्टर यूनिटी बन जाता है. सो माई टोटल अपवर्ड कंपोनेंट इज 2 पाई आर सर्फेस टेंशन. नाउ काउंटर बैलेंसिंग दिस अपवर्ड कंपोनेंट इज द डाउनवर्ड फोर्स ऑफ ग्रेविटी, जिसको मैं अगर एक्सप्रेशन की फॉर्म में लिखूं, सो माय फोर्स ऑफ ग्रेविटी और द डाउनवर्ड कंपोनेंट इट इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर मल्टीप्लाइड विद एच रो माइनस रो नॉट मल्टीप्लाइड विद एक्सेलरेशन प्लस डब्ल्यू, वेयर पाई आर स्क्वायर इज द क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ द कैपिलरी, एच इज द हाइट विच द लिक्विड हैज अटेन्ड व्हेन द अपवर्ड वर्टिकल कंपोनेंट बैलेंसेस द फोर्स ऑफ ग्रेविटी, रो इज द डेंसिटी ऑफ द लिक्विड, जो हमने लिक्विड लिया है उसकी डेंसिटी क्या है, रो नॉट इज द डेंसिटी ऑफ द वेपर्स ऑफ द लिक्विड, उस लिक्विड के जो वेपर्स बने उसकी डेंसिटी, जी इज योर एक्सेलरेशन, डब्ल्यू इज द वेट विच लाइज अबव दिस. अगर हम हाइट ले रहे हैं लोअर पॉइंट ऑफ द मेनिस्कस से, तो ये जो शेडेड पोर्शन है जिसको मैं रेड शेड कर रही हूँ, दिस इज नॉट कंसिडर्ड इन दिस पर्टिकुलर हाइट एच. सो द वेट ऑफ दिस सेगमेंट, जो रेड सेगमेंट है, शेडेड पोर्शन है, जो मेनिस्कस के अंदर आ जाता है, जिसे हम एच से बाहर कर देते हैं, उसके वेट को भी हम कंसिडर करते हैं. इसको हम करेक्शन फैक्टर भी बोल देते हैं. इफ़ वी डोंट कंसिडर दिस डब्ल्यू ओवर हेयर, कई बार कुछ लिक्विड्स के केस में एरर आ जाती है आपकी कंप्यूटेशन में. सो फोर्स ऑफ ग्रेविटी इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर एच रो माइनस रो नॉट मल्टीप्लाइड बाय एक्सेलरेशन प्लस डब्ल्यू. हेयर अंडर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस, टू मेक इट मोर सिंप्लीफाइबल, रो नॉट इज बेसिकली निग्लेक्टेड, W is generally neglected for most of the liquids, and you are also neglecting theta in the upward component. So, आपका downward component क्या बन जाएगा? Pi r square h rho g. This is your downward component. So,
The point at which the upward vertical component become equal to the downward vertical component, वहां पे क्या होगा? 2 pi rho r is equal to pi r square h rho g. You can cut single r with r, pi के साथ pi कट जाएगा. And what you will get from this, you will get surface tension is equal to half R H rho G. So in the capillary rise method, you will simply note down what is H, कितनी height आपका liquid उस capillary में gain करता है. R आपको पता है, for a particular capillary the radius will be constant. For a particular liquid you will get your density जो आपको already known होगी. G की value आपको already पता है. So by simply noting down the value of H, you can find out surface tension using capillary rise method. There is one major disadvantage with capillary rise method, that is this method cannot be used to compute interfacial tension. इंटरफेशियल टेंशन मैंने पहले भी आपको कहा था, इंटरफेस बिटवीन टू फेजेस होंगी वेयर वन ऑफ द फेज इज नॉट योर एयर. ठीक है, तो इंटरफेशियल टेंशन आप नहीं डिटरमिन कर सकते यूजिंग दिस मेथड, बट यू कैन डिटरमिन सरफेस टेंशन. मतलब आप वही टेंशन डिटरमिन कर पाओगे जहां वन ऑफ द फेज इज योर एयर. दिस इज योर फर्स्ट मेथड. Coming to your second method, Dunois-Rings method, this method works on the principle that the force needed to detach a platinum iridium ring immersed at the surface or interface is proportional to the surface or interfacial tension. In this method, you will be using one ring which was made up of platinum and iridium. आप एक रिंग यूज करोगे जो प्लेटिनम और इरिडियम की बनी हुई है. उस रिंग को आप डिप करोगे इनटू द लिक्विड. ये मेरा लिक्विड था, इसकी मैंने सरफेस टेंशन डिटरमिन करनी थी, तो इसमें मैं डिप कर दूंगी. आई विल पुल दिस रिंग आउट ऑफ दिस लिक्विड. इस लिक्विड से बाहर मैं पुल करूंगी एंड आई विल जस्ट नोट द फोर्स और द एक्स्ट्रा फोर्स विच इज रिक्वायर्ड टू डिटैच दिस रिंग फ्रॉम द सर्फेस. सरफेस से डिटैच करने में कितना फोर्स मेरा लग रहा है, दैट विल बी रिकॉर्डेड ऑन अ डायल. एक डायल पे रिकॉर्ड हो जाएगा. एंड दैट दिस बेसिकली मेथड वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल दैट द फोर्स विच इज रिक्वायर्ड टू डिटैच दिस रिंग फ्रॉम द लिक्विड सरफेस और इंटरफेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू योर सर्फेस टेंशन. So how you calculate basically using this method, you will note down the force. आपके रीडिंग से, डायल की रीडिंग से आप नोट कर लोगे फोर्स रिक्वायर्ड विच इज एग्जैक्टली इक्वल टू द डाउनवर्ड पुल. जितना डाउनवर्ड पुल लग रहा है बिकॉज ऑफ सर्फेस टेंशन थ्रू आउट द सर्कमफेरेंस ऑफ द रिंग. रिंग की थ्रू आउट सर्कमफेरेंस कितना फोर्स डाउनवर्ड पुल लग रहा है उसको आप नोट डाउन करें. इट विल बी इक्वल टू 2 मल्टीप्लाइड बाय 2 पाई आर मल्टीप्लाइड बाय रो. 2 पाई आर इज द सर्कमफेरेंस ऑफ योर रिंग विद रेडियस आर. रो इज योर सरफेस टेंशन. Why you are adding 2 over here? Because we have already discussed that for a ring, you will always have 2 surfaces. Aapko 2 surfaces milegi. Theek hai? You will always encounter 2 surface tensions over here. That's why you will write down 2 over here. So, your surface tension will be equal to force divided by 4 pi r. So, by simply noting down the reading from the dial, you already know what is your radius. You can calculate your surface tension. Thank you.